गाइस तो आज फिर से एक R15M के साथ। तो आज का वीडियो में दिखाने वाले आप लोगों को जो इंजन से छोटा सा एक नॉइज आता है ना, टिक टिक करके, जो साउंड सुनने में अच्छा नहीं लगता है, तो वही सुनाएंगे। तो सबसे पहले आप लोग साउंड चेक करो। ये जो नॉइज़ देखा ना आप लोग, जो साउंड कर रहा है टिक टिक करके, तो ये R15M चला हुआ था 40,000 किलोमीटर। तो इसका मीटर में छोटा सा दिक्कत था, इसीलिए किलोमीटर बंद था। मीटर तो गाइस बंद था, तो हम लोग OBD स्कैन करके सबसे पहले चेक किए, तो 40,000 किलोमीटर हो चुका था। तो इसका काम छोटा सा है, सिंपल खाली रॉकर को एडजस्ट कर देंगे तो हो जाएगा। तो इसका VVA रॉकर भी बढ़िया से कर दिए, अभी छोटा मोटा ही काम था, एकदम एडजस्ट करने से ही हो जाता है। तो कस्टमर काफ़ी दूर से आ चुका है, कूच बिहार से आ चुका है। तो कस्टमर ने कूच बिहार का शोरूम पे भी दिखाया था, तो उन लोग बोला था कोई भी रॉकर से साउंड नहीं आ रहा है। कस्टमर का कहना है शुरू में नहीं आता है, जब भी बाइक चलता है कम से कम 10 से 15 किलोमीटर, उसके बाद से नॉइज़ आने लगता है। मतलब इंजन जब पूरा हीट हो जाता है उसके बाद से ही नॉइज़ आने लगता है। तो देख सकते हो आप लोग, इसका हैंडल का जो वोल्टेजर होता है वो भी बिल्कुल ख़राब हो चुका है, बहुत ही जंग आ चुका है। तो इसको अभी चेंज करना चाहिए, तो कस्टमर अभी चेंज नहीं करेगा। तो इसको अभी हम लोग पूरा क्लीन करके नया ग्रीजिंग करके लगा देंगे, तो अभी के लिए चलेगा, लेकिन बाद में लगाना पड़ेगा गाइस, ठीक है। तो इंजन का नॉइज़ का साउंड था वही जो रॉकर का साउंड आता है, इसमें कोई भी टाइमिंग चेन वगैरह ख़राब नहीं हुआ था। तो आप लोग देखा ही है, इंजन का कंडीशन भी बढ़िया था, बहुत ही क्लीन था, क्योंकि कस्टमर बहुत जल्दी इंजन ऑयल चेंज कर देते हैं। बहुत ही जल्दी का मतलब है टाइम टू टाइम कराता है, तो इसीलिए इंजन भी क्लीन है और कुछ भी ख़राब नहीं निकला, सिर्फ रॉकर ढीला था, ठीक है गाइस। तो रॉकर हम लोग कस दिए बढ़िया से, तो हो गया। तो फाइनली बाइक कंप्लीट हो चुका है। तो काम कैसा लगा? काम अगर अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर भी कर देना, और यूट्यूब चैनल से देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना गाइस। तो नेक्स्ट ऐसा वीडियो आते रहेगा, जितना भी छोटा या बड़ा काम रहे सारा काम का डिटेल्स देते रहूँगा, और आप लोगों को नॉलेज भी देंगे बहुत ज़्यादा, क्योंकि आप लोगों का बाइक भी बढ़िया रहेगा, ठीक है।